हेलो दोस्तों, नमस्कार। स्वागत है आप लोग का हमारे यूट्यूब चैनल दिलीप स्मार्ट प्लम्बर 36 पर। दोस्तों आज की वीडियो में मैं आपको ये हमारा मिक्सर है दोस्तों, जो हमारा सिंक मिक्सर है, आप लोग देख सकते हैं दोस्तों। ये हमारा सिंक मिक्सर है। हमें क्या करना है दोस्तों, इसमें आरओ का पॉइंट बनाना है दोस्तों। आरओ का पॉइंट बनाना है तो हम कैसे बनाएंगे दोस्तों, आप लोग देख सकते हैं। ये हमारा आरओ का फिटिंग आ गया दोस्तों। ये देखो, ये दोस्तों ये हमारा आरओ का फिटिंग है। ये इसका वाल है दोस्तों, और ये हमारा कनेक्टर है दोस्तों। जैसे कि आप देख सकते हैं दोस्तों, अभी मैं इसमें ये कनेक्ट कर दूंगा और यहाँ पे वाल लग जाएगा दोस्तों, और हमारा ये मिक्सर भी लग जाएगा और हमारा आरओ के लिए पॉइंट भी निकल जाएगा दोस्तों। और दूसरा लेग हमारा ये है आरओ के लिए दोस्तों। तो चलिए वीडियो को फटाफट स्टार्ट करते हैं दोस्तों, और आपको दिखाते हैं कि हमें कैसे चेंज करना है और कैसे इसका पॉइंट बनाना है दोस्तों। तो चलिए दोस्तों, हम फटाफट चालू करते हैं बिना समय कमाए हुए दोस्तों। यार वो वहाँ ऊपर एंगल वाला लगाने क्या रहा है, दीवार में पता नहीं कैसे लगा रहा था। कहाँ पे? ऊपर ऊपर एंगल वाला? हाँ, खाली जैसे दीवार पे क्या करेगा? पूछा उसे लगाता हूँ आर वाले को आ गया।